बाहर निकल साला। बिल्ला चिड़िया को पकड़ने के लिए पिंजरे में झांक कर देखता है। तो गया कहाँ? फिर चिड़िया का बच्चा बोलता है, अभी बदत है भाई, अभी बदत है। फिर चिड़िया का बच्चा गैस कटर लेकर टेबल को पिघलाने लगता है। खत्म हो गया भैया मैटर। अरे मम्मी रे, बाप रे। फिर बिल्ला उठता है और मालिक को देखकर सोने की एक्टिंग करने लगता है। तभी मालिक, नहीं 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 नहीं, अरे नहीं भाई। साले को बम से उड़ा दूंगा एक बार हाथ में आ जाए तो। बिल्ला मछली को खाने के लिए बॉक्स में घुस जाता है। तभी उसका मालिक मछली की जगह केकड़ा रख देता है। बिल्ला रस्सी पकड़ के उस पर जाने की कोशिश करता है और सार्क का खाना बनते बनते रह जाता है। आज मैं मर गया भैया।